हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और न्यू ब्लॉग में। तो फिलहाल अभी हम अपने रूम में हैं। तार कम हो गया था, उसी को ले जाने के लिए आए हैं। अभी बिजली से दिया हुआ है, साइलेंट से कनेक्शन देने के लिए तार कम था, इसीलिए देख सकते हैं तार ले लिए हैं। चलिए निकलते हैं यहाँ रूम से, कहे कि जल्दी जाना है, कहे लाइट वगैरह भी जल गया है। फिलहाल अभी बिजली से जल रहा था और अभी मेन गेट में है। देख सकते हैं मेन गेट का व्यू इतना मस्त लग रहा है। अभी बिजली से जल रहा है, सीसीएल का लाइन है, फ्री का लाइन, तो कोई दिक्कत प्रॉब्लम का बात ही नहीं है। फ्री का लाइन में जल रहा है। अभी साइलेंट वगैरह नहीं स्टार्ट किया गया है। इधर आगे में हमारा ट्रैक्टर खड़ा है, उसी में हमारा साइलेंट भी खड़ा हुआ है, जो अभी फ़िलहाल ढका हुआ है, स्टार्ट नहीं किया गया है। बारिश हो रहा था सुबह में, इसलिए ढका हुआ है। और ये हमारा पहाड़ी नागिन, इधर लाइटिंग देख सकते हैं किस तरीके से लगाया गया है। लाइटिंग का काम 2 गेट बना हुआ है यहाँ पर, लेकिन अभी फ़िलहाल एक ही गेट अभी देखे हैं वीडियो में। एक गेट आगे में बना हुआ है, सीधा में आगे जाने से दिखेगा। अभी उधर नहीं चलते हैं, फिलहाल जिधर प्रोग्राम होना है उधर लेके चलते हैं। चलिए वीडियो में बने रहिए। इधर वाटर प्रूफ भी पंडाल बन गया है, बारिश को देखते हुए कि कोई दिक्कत ना हो, दिन में ही सब बन गया है। और यहाँ जागरण में चलाने के लिए 12 बॉक्स लगा हुआ है, 4 लेफ्ट साइड में, 4 राइट साइड में और 4 उस साइड में रखा हुआ है। 12 बॉक्स का आउटपुट है। रिस्पॉन्स वीडियो में बने रहिए, सब देखने को मिल जाएगा। इधर मूर्ति देख सकते हैं, इधर गणेश भगवान का मूर्ति इधर है। कुछ देर में आरती होने वाला है, तो वीडियो में बने रहिए। सब कुछ इसी वीडियो में देखने को मिल जाएगा, पूरा जागरण से लेकर पूरा सेटअप को खोल के रूम घुसाने तक का वीडियो। इधर भैया वोल्टेज को चेक कर रहे हैं ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो। साइलेंट से दे दिया गया है लाइन, इसीलिए वोल्टेज चेक कर रहे हैं। इधर महेश बाबू ऑपरेटर, इधर एम्पलीफायर सब। शाम का 7 बज रहा है, अभी हवन हो रहा है, उसके बाद जागरण प्रोग्राम चालू होगा। वीडियो में बने रहिए, दिखाते हैं। इधर एम्पलीफायर सब इधर लगा हुआ है, बहुत तेज भूख लगा था, इसीलिए अंडा रोल खाने के लिए आ गए हैं। इसके बाद खाना खाएंगे। अभी स्टेज अभी बन रहा है, प्रोग्राम अभी स्टार्ट नहीं हुआ है। स्टेज रेडी किया जा रहा है, कलाकार सब आ गए हैं। ये रात का 8 बज रहा है, देख सकते हैं इस तरह से टेम्पररी स्टेज बनाया जा रहा है। और ये हमारा स्टोर रूम, जो कि कमेटी द्वारा मिला है। इधर फिर बैग वगैरह रखा गया। ये डबल बेस जो है लीड कट गया, इसीलिए इसको खोल के अंदर घुसा दिए हैं। इसको सुबह में चेक करना पड़ेगा क्या प्रॉब्लम है। इधर फिर बैग सब रखा हुआ है, जब तक स्टेज नहीं बनता है तब तक नहीं लगा सकते हैं। और इधर सार्जन कैबिनेट देख सकते हैं, इधर बाहर में सेटअप लगा हुआ है। तो वीडियो में बने रहिए। चलते हैं हम लोग खाना खाने के लिए, कहे कि प्रोग्राम चालू होने के बाद खाना खाने का मौका नहीं मिलेगा, इसीलिए लोग सीधा पहुंच। तो हम लोग होटल में पहुंच गए हैं और देख सकते हैं हम लोग का खाना हो रहा है। अभी खाना खा के निकलते हैं यहाँ।
भोर का भी 3 बज रहा है और हम आ गए अपने रूम में सोने के लिए, कहा कि बहुत तेज़ धूप लग रहा था, तो सोएंगे नहीं तो सुबह में सामान भी खोलना है, इसी के लिए रूम में आ गए हैं सोने के लिए। डीजे रूम जहाँ पर डीजे वगैरह रखा जाता है, इसी रूम में आ गए हैं सोने के लिए। तो वीडियो बने रहिए सुबह। और अभी सुबह का 8 बज रहा है और देख सकते हैं ट्विटर वगैरह सब कुछ चेकिंग किया जा रहा है, चेकिंग करके लोडिंग करेंगे, इसलिए चेकिंग कर रहे हैं। इधर 4 बॉक्स है, लेफ्ट साइड में 4 बॉक्स और राइट साइड में 4 बॉक्स है। 12 बॉक्स का सेटअप था जो कि रात में जागरण में चल रहा था। इधर मूर्ति वगैरह रखा हुआ है जो कि आज ही शाम को विसर्जन करना है, तो वीडियो में बने रहिए, पूरा विसर्जन कर दिखाते हैं। तो फाइनली हमारा डीजे साउंड सिस्टम जो है पूरा लोडिंग हो गया है, देख सकते हैं। इधर 4 बॉक्स है, ये विसर्जन के बाद जाएगा, काहे कि अनाउंस होने करना पड़ेगा, इसी के लिए 4 बॉक्स को अभी नहीं ले जा रहे हैं, सब शाम में विसर्जन होने के बाद ले जाएंगे। इधर देख सकते हैं लाइट वगैरह भी खोलना है, ये सब पहले उतार के आएंगे उसके बाद खोलते हैं। फाइनली हमारा साउंड सिस्टम में पूरा उतर गया, आप देख सकते हैं रूम में भी पूरा सेटअप, ये सब बाहर में रखा हुआ है, कल कहीं पर लगाना है, इसी के लिए नहीं घुसा रहे हैं, लगाना है कहीं पर, इसी के लिए इसको यहीं पर बाहर में ही ढक दे रहे हैं, ताकि निकालने और घुसाने में बहुत दिक्कत होता है, आदमी कम है, प्रॉब्लम होता है, इसी के लिए नहीं घुसाएं, इसको ढक देते हैं यहीं पर। देख सकते हैं अभी धूप भी बहुत ज़्यादा हो चुका है। अभी गेट खोलने के लिए ऊपर में हम लोग चढ़े हुए हैं, देख सकते हैं गाड़ी है। गेट पार्किंग खुलेगा, बॉक्स सब खोल गया है, खाली लाइट सब बचा हुआ है, खोल रहे हैं। सुबह का 10 बज गया है, ऊपर से व्यू कैसा लग रहा है। फाइनली फर्स्ट गेट खोल लिए और ये दूसरा गेट के पास पहुँच गए हैं, सब लोडिंग कर लिए हैं, फर्स्ट गेट का लोडिंग भी कर लिए खोल के। गेट उधर पार्किंग अच्छा हुआ, इधर का गेट खोलते हैं, पार्किंग भी खोलना है। वीडियो में बने रहिए, सब कुछ देखने को मिल जाएगा इसी वीडियो में। पूरा विसर्जन का ब्लॉग है, लंबा ब्लॉग भले ही है लेकिन पूरा अंत तक देखने को मिलेगा। फाइनली हमारा जो सामान है पूरा खुल गया है और ये हमारा पहाड़ी नागिन इधर साइलेंट लगा हुआ है, तो जाते हैं हम रूम में जाके उतारते हैं। पहले भैया सब तो आ गए हैं पहले गेट और पार्किंग लेके पिकअप में। हमारा ट्रैक्टर पहले हम घर आए थे तो घर से अभी जा रहे हैं बंदे के साथ लिफ्ट लेके, ताकि विसर्जन में गाड़ी चलाना है। हमको घर से आने में थोड़ा लेट हो गया था, तो भैया गाड़ी को अभी फ़िलहाल चला रहे हैं। हमारा ट्रैक्टर इसी में सारा मूर्ति लोडिंग किया गया है, भैया चला रहे हैं गाड़ी। चलिए हम चलते हैं, यहाँ पर गाड़ी को अब हमको चलाना है। भैया जाएंगे उधर, लाइट वगैरह जो लगा हुआ है वो सब बचा है खोलने के लिए, इसी को खोलने के लिए जाएंगे। देख सकते हैं इधर मूर्ति सब पूरा लोड है ट्रैक्टर में। फाइनली अभी रात का 8 बज गया है और घूमते घूमते अपना डेरा यानी कि कॉलोनी डीजे रूम के पास पहुंच गए हैं। इधर भैया सब अभी जो सामान खोले हैं वो सब खाली कर रहे हैं, गाड़ी को चला रहे हैं अभी इधर मूर्ति विसर्जन में। फिर रात का 10 बज रहा है और हम फिलहाल पहुंच गए हैं खदान में जहां पर मूर्ति विसर्जन है। देख सकते हैं इधर गाड़ी को खड़ा कर दिए हैं, मूर्ति उतारेगा, उसके बाद विसर्जन का कार्य जो है पूरा किया जाएगा। इधर देख सकते हैं पहाड़ी नागिन जो हमारा पीछे दिख रहा है। तो फाइनली हमारा ट्रैक्टर से है जो सब मूर्ति को उतार लिया गया नीचे। देख सकते हैं इधर गणेश भगवान, इधर सभी भगवानों को उतार लिया गया है नीचे। आरती का कार्यक्रम अभी चल रहा है, देख सकते हैं।
जल्दी आ। बोलो गणेश भगवान की जय। अगला बरसतो गणपती बाप्पा मंगल मूर्ती अगला बरसतो गणपती बाप्पा अगला बरसतो महाराज की जय। पार्वती की जय। हर हर महादेव, हर हर महादेव। मोरया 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 बाप्पा गणपती बाप्पा जय। आराम से आराम से आराम से रिद्धि सिद्धि के रिकॉर्ड हो रहा है। हर हर महादेव। गणपति बाप्पा गणपति बाप्पा मंगल मूर्ति मंगल मूर्ति। ओम नमः गणपति बाप्पा गणपति बाप्पा गणेश भगवान की जय। मोरया गणेश भगवान की जय। हर हर महादेव। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारे YouTube चैनल विकास डीजे धमाका को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद, जोहार झारखंड, जय गणेश पूजा।